हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग। अभी सो के जगा हूँ, सुबह 4 बजा है और मैं बहुत अच्छा हूँ। ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बेहतर होंगे। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो। हेलो गाइज, तो अब स्विमिंग भी करने जा रहा हूँ और मैंने खाना भी चढ़ा दिया। देखो अब लोग सीटी भी मारने जा रहा है मेरा कुकर, क्योंकि दिन में खाने की व्यवस्था होटल में ठीक नहीं लगता मुझे। थैंक यू। हेलो गाइज, तो अभी निकल चुके हैं। देखिए ठेला लेकर अपना, आगे देखते ही क्या होता है। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? दोस्तों अभी हम आ चुके हैं यहाँ पे 0 माइल। देख लीजिए 0 माइल, और ये अपने आम का ठेला लेकर आ गया। और साथ में ये देखिए लीची वाला, यहाँ पे बहुत तगड़ा लीची बिक रहा है, लाल लाल सा। कैसे सक रहा है भैया? 250 300 जैसे भी आए बेचारा गाँव की, उनको दिया जाएगा। 250 रुपये सैकड़ा आपको मिल जाएगा लीची। और लाल लाल पका पका लीची इधर भी है और उधर भी है, चारों तरफ लीची ही लीची है। लीची खाने के शौकीन है तो 0 माइल मुजफ्फरपुर आइए और लीची खाइए और मज़ा लीजिए। फिर अगला वीडियो दोस्तों, 0 माइल मेडिकल रोड, मेडिकल में मिलेंगे, आइए, वेलकम।